हेलो गाइस, आज मैं लोकल प्लम्बिंग फिटिंग के होलसेलर के यहाँ आया हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो, यहाँ सारे टाइप के CPVC फिटिंग्स सभी साइज में मिलेंगे। बॉल वाल्व, बेंड, एल्बो, टी, कपलिंग, रिड्यूसर, टैंक निपल, एंड कैप और UPVC फिटिंग में भी सब साइज के फिटिंग मिलेंगे। और OPVC CPVC सॉल्वेंट, GI फिटिंग, बाथरूम के लिए हेल्प फॉसेट जिससे आप जेट स्प्रे बोलते हैं वो भी मिलेगा। प्लास्टिक के नैल हैवी क्वालिटी में मिलेंगे। UPVC से CPVC पाइप कन्वर्टर सब कुछ मिलेगा। बाकी इनका नंबर और एड्रेस मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप कांटेक्ट कर सकते हो। और आपको कहीं भी डिलीवरी चाहिए रहेगे तो आप बात कर लीजिए। गोरेगांव, मुंबई में इनका शॉप में लोकेटेड है। जाते जाते लाइक और सब्सक्राइब कर देना, और भी होलसेलर के वीडियो और हार्डवेयर के वीडियो में डालते रहूँगा।